हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू द न्यू ब्लॉग केसीएम रोड फैमिली। आई होप कि आप लोग काफी मस्त हो गया और अच्छे हो। तो गाइस फाइनली आज आप लोगों के सामने फिर से दिख होगी हमारी होंडा की एसपी 125 एंड आज फिर से लेकर आ चुके हैं होंडा एचपी 125 पे वीडियो। तो आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं होंडा एसपी 125 के डिस्क ब्रेक के बारे में यार। तो एक बंदे ने कॉमेंट किया कि मतलब 2 मंथ में ये ब्रेक से आवाज आने लगा है। तो वही आज हम आप लोग इस वीडियो के अंदर पूरा डिटेल रिव्यू बताने वाले हैं। तो प्लीज बने रहना वीडियो के अंदर। और हाँ गाइस, अगर आप लोग चैनल पे नए हो यार तो प्लीज फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दो यार। आप लोग सपोर्ट नहीं कर रहे हो तो प्लीज ऐसा मत करो। मैं आप लोग के भरोसे पे ही ब्लॉग बनाता हूँ यार, तो ऐसा मत करो। फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दो गाइज। और हाँ, क्या हमें मोटो ब्लॉगिंग करना चाहिए ना, आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताना गाइज। प्लीज जरूर बताना कि क्या हमें मोटो ब्लॉगिंग करना चाहिए या नहीं। तो चलो बिना किसी देर के हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस फाइनली आज आप लोगों के सामने दिख रही है हमारी होंडा की एस 120 फिर से। तो आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले इसका डिस्क यार, डिस्क के बारे में, डिस्क ब्रेक के बारे में। तो ये तो बाइक हमें लिए हुए 5-6 मंथ हो गया, आप लोगों को मालूम होगा। लेकिन इसका डिस्क ब्रेक के बारे में बात करने वाले हैं। तो यार डिस्क ब्रेक की बात करें तो ये देख सकते हो, इसके अंदर आप लोग को सिंगल कटोरी वाला डिस्क मिलता है, जो कि ये देख सकते हो। ये जो देख रहे हो ना आप, ये सिंगल कटोरी वाला डिस्क मिलता है यार। होंडा की कंपनी काफी बचत करती है यार, क्यों ऐसा करती है हमें समझ में नहीं आ रहा यार। आप लोग टीवीएस राइडर 125 ले लो और सी भी बाइक कोई सा भी ले लोगे यार, तो उसके अंदर आप लोग को डबल कटोरी वाला या डबल इसका ये मिलता है, डबल कटोरी वाला डिश देखने को मिलेगा। लेकिन यार सिंगल कटोरी का डिश आता है ये। तो यार आप ही लोग कमेंट में बताओ। एंड हाँ गाइज, बताता हूँ आवाज का यार। अगर आप लोग थोड़ा इस गाड़ी को अगर वॉशिंग करते हो एंड चलाते हो तो इस बाइक के अंदर से काफी ज्यादा आवाज आता है डिस्क के अंदर से। हालांकि और बाइक में ये कम फेस करने को मिलता है, लेकिन ये होंडा की एसपी 125 के अंदर इसका जो डिस्क ब्रेक है वो थोड़ा, मैं बोलो तो यार इसके अंदर आप लोगों को बिग प्रॉब्लम देखने को मिलेगा ही, क्योंकि इसके अंदर काफी ज्यादा आवाज आने लगता है। अगर वॉशिंग करवाते हो तो इसके अंदर आप लोग को आवाज आएगा। प्लस में अभी हमारा चक्का जाम चल रहा है, पता नहीं क्यों यार, तो लगता है सर्विस देना पड़ेगा, क्योंकि ये जो डिस्क है वो डिस्क धर रहा है अभी डिस्प्लेट को। तो अभी डिस्क काफी ज्यादा जाम चल रहा है, प्लस में आवाज भी आ रहा है गाइज। एंड हाँ, आप लोग देख सकते हो यार कितना बजाता है आप लोग को। अंदर ना गाइज आप लोग को सिंगल डिस्पैट कटोरी मिलेगा, जो डिस्पैट के ऊपर कटोरी लगा हुआ होता है, ये जो गोल वाला होता है, इसके अंदर सिंगल देखने को मिलेगा। एंड वही बात करते हैं टीवीएस राइडर 125 का, तो उसके अंदर आप लोग को डबल देखने को मिलेगा गाइज। टीवीएस राइडर 125 के अंदर डबल जो डिस्पैच होता है, डिस्पैच के ऊपर जो ये गोल गोल ऐसा कटोरी टाइप का होता है ना, वो टीवीएस राइडर 125 के अंदर डबल होता है। लेकिन यार होंडा की कंपनी क्यों इतना बचत करती है हमें समझ में नहीं आया यार, क्योंकि इंडिया की काफी अच्छा रिसेलिंग बाइक है, इसके अंदर और भी अच्छा फीचर्स देना चाहिए, लेकिन काफी कटौत करती है यार होंडा की कंपनी। तो यार इसके अंदर डिस्क का प्रॉब्लम आप लोग को देखने को मिलेगा होंडा की एसपी 125 के अंदर। जो पीछे का ड्रम ब्रेक है काफी बेस्ट है एंड कॉम्बो ब्रेक भी इसके अंदर अवेलेबल किया गया है। लेकिन हाँ गाइस, डिस्क इसका थोड़ा आप लोग को प्रॉब्लम करेगा ही करेगा, इसका थोड़ा डिस्क प्रॉब्लम देगा आप लोग को, आवाज़ काफ़ी ज़्यादा आने लगता है इसका डिस्पैच से। एंड हाँ, और भी बता दे रहा हूँ एक चीज़, इसका जो चक्का अभी जाम चल रहा है, शायद सर्विस देने के बाद फ्री हो जाए। तो काफ़ी बेस्ट बाइक है। मैं बाइक का मतलब बाइक के बारे में कुछ गलत नहीं बोल रहा हूँ यार, बाइक काफ़ी अच्छी है, मैं खुद से परचेस किया हूँ। लेकिन हाँ, इसके अंदर आप लोगों को डिस्क प्रॉब्लम देखने को मिलेगा होंडा एसपी 125 के। तो चलो आज का वीडियो इधर एंड करता हूँ, मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।